हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राइट योर वे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाला अपनी जो आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट में आवाज़ कैसे बढ़ रहा है। तो चलिए स्टार्ट कर दे। नंबर वन से नंबर वन में आपको क्या पड़ेगा, आपको एक रॉड लेना है और हमर लेना है। हमर लेने के बाद रॉड से छेद बनाना है जाली में इसके अंदर जितनी भी सिरेमिक वॉल और ग्लास वॉल इसको निकालना पड़ेगा। आप लोग देख सकते हैं मैंने निकाल लिया, पूरा खाली है। उसके बाद आपको जो आवाज़ है वो भर जाएगा। आप लोग देख सकते हैं कुछ भी नहीं है अंदर। तो मैं भी आपको आवाज़ सुनाता हूँ साउंड मीटर के साथ। तो देखिए और बात करते हैं बाद में। तो फ्रेंड्स आप लोग देख लिया है आवाज़ कैसे लगते हैं, अच्छा लगा होगा। तो फ्रेंड्स इसमें क्या होते हैं, आपको जो बाइक के उसमें थंब और बेस और उसका साथ आवाज़ भी बढ़ जाते हैं। आप लोग देखा ही है, जब आप लोग थ्रोटल देते हैं उसमें थंब बढ़ जाते हैं। आप लोग देख सकते हैं ये मेरा डॉल्फिन है। डॉल्फिन में सिर्फ बेस ही होता था, अभी थंब भी है और बेस भी है और उसका आवाज़ भी बढ़ गया है। तो इतना था फ्रेंड्स, आई होप यू लाइक इट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, टिल देन बाय बाय। Like a Hellcat.